ग्वालियर रेलवे स्टेशन पर बड़ा हादसा टला। ग्वालियर रेलवे स्टेशन पर ओवरहेड इलेक्ट्रिक यानी ओएचई लाइन में अचानक आग लग गई। शॉर्ट सर्किट के कारण चिंगारियां उठी और स्पार्क होने से यात्री दहशत में आ गए। हादसे के वक्त ट्रैक पर कोई ट्रेन मौजूद नहीं थी, जिससे बड़ा हादसा टल गया। सूचना मिलते ही टेक्निकल स्टाफ मौके पर पहुंचा और स्थिति को नियंत्रण में किया। घटना के बाद यात्रियों में दहशत का माहौल है।